ये नजारा सच में दिल छू लेने वाला है। छोटी सी चिड़िया अपने नन्हे बच्चों के लिए रोज सुबह से उड़ान भरती है, दाना दाना चुनती है और थकान की परवाह किए बिना घोंसले में लौटकर अपने मासूम बच्चों की भूख मिटाती है। उसके छोटे छोटे पंख जैसे कहते हैं कि माँ चाहे इंसान हो या परिंदा, उसका प्यार सबसे अनमोल और निस्वार्थ होता है। इस चिड़िया की मेहनत और त्याग हमें सिखाता है कि माँ का रिश्ता दुनिया का सबसे पवित्र रिश्ता है। इस माँ के लिए एक लाइक तो बनता है,